بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه وبارك وسلم میرے محترم بھائیوں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں 12 ربیع الاول کو حضور خاتم الانبیاء رحمت للعالمین سید المرسلین حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان اقدس میں اظہار خیال کا یہ موقع عطا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ شرف قبولیت سے نوازے میرے محترم بھائیوں میں حقیقتاً غور کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں امت مسلمہ میں ایک رواج پڑ گیا ہے کہ اللہ کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو خراج تحسین خراج عقیدت اور خراج ادب و احترام پیش کرنے کے لیے ہم نے ایک مہینہ چن لیا کہ ربیع الاول آئے تو ہم جناب آپ کی خدمت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں اور سال بار خاموشی اختیار کر لیں یہ صحیح نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ اللہ خود اور اس کے فرشتے اللہ کے آخری پیغمبر پر درود بھیجتے ہیں اے ایمان والو تم بھی درود بھیجا کرو تو اس میں مہینے کا تعین تو نہیں کیا گیا کہ فلاں مہینے میں فلاں تاریخ کو درود بھیجو ہر وقت جب تک انسان کی جان ہے وہ اللہ کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر یہ درود و سلام بھیجنا چاہیے درود و سلام کیا ہے یہ در حقیقت اظہار عقیدت ہے اظہار محبت ہے کہ اللہ کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اگر ہماری وابستگی ہوگی تو ہماری نجات کا ذریعہ بنے گی اور اگر آپ کی ذات کے ساتھ وابستگی نہیں ہے تو چاہے کتنے نیکی کے اعمال کر لیں اللہ قبول نہیں فرماتا اس کے لیے شرط یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور اللہ کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا ان کی خوشنودی وہ ملحوظ رکھی جائے تو میرے محترم بھائیو یہ جو وقت ہے تھوڑا سے وقت میں ہم ذرا سوچیں کہ ہمیں اپنی زندگی میں کے جو مراحل ہیں اس میں کیا کرنا چاہیے یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے کہ ہر آدمی یہ نماز پڑھتا ہے تو بھائی کوئی نماز ایسی ہے کہ جس میں آپ نے درود شریف نہ پڑھا ہو اور نماز پڑھ لی ہو دیکھیں نا جب آپ کے ساتھ یہ ایک وابستگی ہے کہ جب تک درود شریف نہیں پڑھا جائے گا اللہ کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو خراج عقیدت تحسین محبت یہ پیش نہیں کیا جائے گا تو ہم آپ کی نماز نہیں ہوگی لیکن اس کے ساتھ میں آپ کو ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ مجھے سن 95 میں 95 اپنے 95 ہے دلبر صاحب 95 ہے سن 95 میں میں یمن گیا تو یمن میں جا کے میری کتاب تھی سیرت و سفارت رسول جس پر مجھے صدارتی ایوارڈ میرا تھا اول وہ میں ساتھ لے گیا تو میں وہاں ایک بزرگ تھے ان کی عمر تھی 97 برس اس کو میں نے وہ کتاب پیش کی تو وہ دیکھ کے کہنے لگے کہ یہ تو آپ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 5-6 خطوط ہیں وہ آپ نے شائع کیے ہیں تو میرے پاس تو کتاب ایسی ہے کہ جس میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے 80 سے زیادہ خطوط ہیں 180 سے زیادہ خطوط ہیں ہم نے کہا مجھے تو ایسا موقع نہیں ملا نہ کتاب میں نے دیکھی ہے تو انہوں نے محمد بن علی الاقوا اللہ کریم کرامت کرے انہوں نے وہ کتاب مجھے اپنے دستخطوں کے ساتھ پیش کی تو اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 180 خطوط
कि जो हमारे बरसगीर पाक और हिंदुस्तान में वो नहीं शाया हो सके। तो मैं उस वक्त महसूस कर रहा था कि ऐसी चीज़ें छापने के लिए एक इदारा काम करना चाहिए। अब देखिए, मैं अगर अकेला करूँगा तो थोड़ी सी से किसी की खिदमत अंजाम दूँगा, लेकिन अगर साथी मिल जाएंगे तो हम बड़े आला पैमाने पर काम कर सकते हैं। एक तो मेरी दावत है कि सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर हमने जो जदोजहद करनी है, जो रिसर्च करनी है, जो तहकीक करनी है, उसके लिए हम एक इदारा कायम करें। जो सलाहियत रखते हैं हजरात वो उसमें शिरकत का अपने आप को पेश करें, ताकि हम मुजतमाई तौर पर उस इदारे को चला सकें। देखिए, हिंदुस्तान में नदवतुल मुसन्निफीन है, नदवतुल उलमा है और आज़मगढ़ का एक इदारा है। इन लोगों ने तहकीकी काम किया है। अब देखिए कि पाकिस्तान में सीरत नबी के मौजू पर सबसे पहले दो जिल्दें अल्लामा शिबली की छपी, तो उन दो जिल्दों को जो छापा गया है वो किताब करके नहीं, बल्कि छपी हुई किताब जो थी उसकी फ़ोटो लेकर अक्सर किताब जो है वो शाया की गई। तो भाई, ये अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस का जो आपका जो सीरत की किताब है वो फ़ोटो लेकर नहीं छपनी चाहिए, वो शान तरीके से छपनी चाहिए। मैंने कई किताबें ऐसी देखी है, देख के आदमी दंग रह जाता है, इतना खर्च किया लोगों ने किताबों पर, लेकिन अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर और कुरान करीम की तर्जमे और तफसीर पर, इस पर ज़्यादा तवज्जो होनी चाहिए। एक तो ये, दूसरा ये है कि साल के बाद हमारे ये जो इज्तिमा है वो एक दिन रबी अव्वल को नहीं होने चाहिए, साल भर होते रहने चाहिए जी। हर महीने में कोई ना कोई शोबे पर कोई इजलास ये होता रहे, इसका सवाब मिलता रहेगा, हमारा ईमान जो है ताज़ा होता रहेगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। एक दफ़ा मुख्तसरन अगर बयान करें तो हज़रत मीर शरीयत रहमतुल्लाह अलैह सैयदना अली शाह बुखारी ने सुनाया कि मैं एक जगह गया कश्मीर के इलाके में, तो वो कश्मीरी जो खतीब था वो कहने लगा, जी आज आपको मैं कुरान के रुकात बयान करेगा। तो शाह साहब कहने लगे, मैं सोच रहा था भी ये पता नहीं क्या रुकात बयान करेगा। तो वो कश्मीरी जो हाथों था खतीब, उसने कहा कि देखो, अल्लाह तबारक तआला ने बे से शुरू किया कुरान करीम को और सीन पे ख़त्म कर दिया वन्नास, तो ये क्या हुआ, बस यही रुकात है। यानी अब देखिए कि बे से मुराद बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह की बे से शुरू किया और सीन पे ख़त्म कर दिया बस। तो हमने कहा कि भाई ये इतना बस नहीं है, इस पर मेहनत होनी चाहिए, कोशिश होनी चाहिए। अल्लाह तबारक तआला का कलाम जो है बहुत वसी कलाम है, लोगों ने बड़ी बड़ी तफसीरें लिखी हैं, बहुत किताबें लिखी गई हैं कुरान करीम की तर्जमे और तफसीर पर, और दुनिया की कोई ज़बान ऐसी नहीं, सारी दुनिया में कोई किताब ऐसी नहीं गैर मुसलमों की या आसमानी जो नज़ूल की किताबें हैं, मिसाल के तौर पर तौरात है, अंजील है, कोई किताब ऐसी नहीं दुनिया में जो इतनी छपे जितनी कुरान करीम छपता। सबसे ज़्यादा छपने वाली किताब, सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। और तो और गुरु नानक जो है वो अपने एक इलाके का वो आप रिफॉर्मर था, उनका नुमाइंदा था, तो उसने अपने जो शब्द है उसके अंदर कहा है कि नानक कुल जग डिठिया, नानक कुल जग डिठिया, डिठे वेद प्राण, इको किताब कुरान जे जी सारे जग विच प्रधान जी। अब देखिए ना, ये प्रधान किताब है, ला रेवफी, इस किताब में कोई शक नहीं। इतनी बड़ी किताब के दुनिया की जितने ज़बानें हैं, जितने कुरान करीम के अंदर जो वाक़यात हैं किस्से हैं,
آدمی پڑھ کے حیران رہ جاتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر جو کتاب نازل کی ہے اس کے اندر اتنی معلومات ہیں، اتنے واقعات ہیں کہ آدمی دنگ رہ جاتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر پر آج سے 1500 سال پہلے جب دنیا میں اتنا علم نہیں تھا اتنا آج ہے، اس موقع پر ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کتاب نازل ہوئی وہ سب سے بڑی کتاب ہے، اور آپ کی جو ذات اقدس ہے اس کے بارے میں ہمارے امیر شریعت سیدہ تعالیٰ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ہمارا جی چاہتا ہے کہ جب اللہ کے پیغمبر کو جھکا ہوا دیکھتے ہیں، آپ کے جو محاسن ہیں، آپ کے جو خوبیاں ہیں، آپ کے جو کمالات ہیں، وہ دنیا میں کسی انسان سے ملتے نہیں ہیں، سب سے الگ ہے، تو جی چاہ کے ان کو ہم اپنا معبود بنا لیں، ان کی پوجا کریں، ان کو اپنا نعوذ باللہ کہہ لیں گے کہ ہم اپنا ان کا معبود ان کو مان لیں۔ لیکن جب دیکھا کہ یہ معبود جن کو ہم ماننا چاہتے ہیں وہ کسی اور کے سامنے جھکا ہوا ہے اور ساری رات کھڑا ہوتا ہے اور اتنا کھڑا ہوتا ہے کہ اللہ کو استثناء کی باقاعدہ حکم دینا پڑا، قم اللیل الا قلیلا نصفہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات کھڑے نہ ہویا کرو، الا قلیلا تھوڑا سا۔ اب دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ استثناء قرار دیتے ہیں اللہ کے پیغمبر اپنے پیغمبر کو کہ آپ زیادہ نہیں کھڑا ہوا کریں، کیوں؟ آپ کے پاؤں میں ورم آ جاتا تھا، ساری رات کھڑے ہوتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جس ذات اقدس کو اتنا بڑا اعزاز بخشا ہے اس امت کو سوچنا چاہیے کہ آپ کے جو واقعات ہیں وہ 12 ربیع الاول کو یاد نہیں کرنے چاہیے، سال بھر اس پر ریسرچ ہونی چاہیے، سال بھر اس کا تذکرہ ہونا چاہیے، اور یہ تذکرہ باعث ایمان ہے، جتنا تذکرہ کرو گے اتنا ایمان زیادہ ہوگا۔ تو بھائی یہ تھوڑا سا وقت ہے، مختصر وقت ہے، اس میں میں تو صرف یہ دعویٰ دے رہا ہوں، اور واقعات اگر بیان کرنے لگے کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ جو مرد تھے، عورتیں تھیں، بچے تھے، جی غلام تھے، بادشاہ تھے، ہر ایک کے ساتھ آپ نے رابطہ رکھا، بڑے بڑے بادشاہ جو ہیں ان کو خطوط لکھے، اور خطوط کے اندر مثلاً اسامہ جو حبشہ کا بادشاہ تھا اس کو جو خط لکھا ہے اس میں ایک ادبی جملہ کیا فرمایا اسامہ کو، میں محمد رسول اللہ، یہ محمد رسول اللہ کی طرف سے خط ہے، جیسے لکھتے ہیں نا از طرف لکھ دیتے ہیں، تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جانب سے لکھا میں محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ کی طرف سے یہ خط ہے، اسلم تسلم، تو اسلام قبول کر لے تو سلامتی والا ہو جائے گا۔ اب دیکھیں اسلم تسلم کوئی لمبا جملہ نہیں ہے، اتنا ادب ہے اس کے اندر، جو عربی ادب کے لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کتنی بڑی اس میں بات بتائی گئی ہے، اسلم تسلم، اسلام قبول کر لو سلامتی کے ساتھ رہو گے، دین اسلام نام ہی سلامتی کا ہے، مسلمان سلامتی والا آدمی جی، اور ایسا شخص، سبحان اللہ، بعض بعض چھوٹے چھوٹے واقعات ایسے ہیں کہ اس میں پڑھا جائے نا تو آدمی حیران ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی بڑی سعادت بخشی ہے۔ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے موقع پر مکہ معظمہ سے نکلے ہیں تو کفار مکہ نے اپنے آدمی پیچھے کر لیے، ان کی تلاش کرو، یہ جو لوگ نکل کے رات کو حضرت صدیق اکبر اور حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک ساتھی اور ہے، یہ جا رہے ہیں رات کو، ہجرت کی ہے مکہ معظمہ سے نکل کر مدینہ طیبہ کی طرف جا رہے ہیں، تو راستے میں لوگ تلاش کر رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ہم نے پا لیا تو 100 اونٹ انعام ملے گا، وہ تلاش کر رہے ہیں، تلاش کرتے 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 ایک مقام پر ان دونوں تینوں کو انہوں نے دیکھ لیا۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو دو تو ہماری سمجھ میں، یہ کون ہے، تیسرا کون ہے؟
तो ये नहीं बताया ये मोहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये झूला नहीं फरमाया। पूछा ये कौन है, उन्होंने कहा कि रजुल यहदीनी, सुभानअल्लाह, रजुल यहदीनी, ऐसी शख्सियत है जो हमें रास्ता बताती है। उन्होंने ये समझा कि ये जो सफ़र कर रहे हैं इनका कोई गाइड है, ये रास्ता दिखाने के लिए साथ आ गया। तो दर हकीकत बताया गया कि ये वो ज़ात है जो इस दुनिया के रास्ते और आखिरत के रास्ते ये बताती है। और उस दौर में औरतें जो थीं, औरतें इतना समझदार थीं कि उनकी भी आखिरत पर निगाह होती थी। एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले जा रहे हैं तो एक बच्ची छोटी एक तरफ दीवार के साथ लगी रो रही थी। आप उसके करीब गए, बेटा क्यों रोती है? कह रहे कि मैं घर से दो ये जो दीनार है वो लेकर चली थी, वो गिर गए और मेरी जो बुढ़िया माँ है वो तो मुझे मारेगी, तो मैं रो रही हूँ। तो आपने फरमाया फिक्र ना कर, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो दो दिरहम थे वो उनको दे दिए बच्ची को, मेरे साथ चलो। जाके कुंडा खटखटाया, आवाज़ दी, तो आवाज़ अंदर जो औरतें हैं वो पहचान गए कि बात तो रसूल करीम सल्लम तशरीफ़ लाए, आवाज़ को पहचान लिया। अब आप आवाज़ देते हैं, कुंडा खटखटाते हैं, आवाज़ देते हैं, कोई जवाब नहीं मिलता। अंदर खुसर फुसर हो रही है, औरतें आपस में बातें कर रही हैं, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आवाज़ दी तो वो बोलती नहीं है, खुसर फुसर हो रही है। इतने में तीसरी आवाज़ दे के आप मुड़ने लगे तो अंदर से आवाज़ आई, वालेक सलाम या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल आप पर सलाम हो। आपने फरमाया मैंने अभी तीन दफ़ा आपको सलाम कहा तो आप बोली नहीं। तो अर्ज पूछिए, उनके अंदर से आवाज़ आई कि या रसूल अल्लाह आप क़यामत तक हमें अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम कहते रहे, हम खामोशी इख्तियार करते और हमें ये आवाज़ हम सुनते रहते कि आप सलाम करें और हम उसको सुनते रहें। क्या कितनी उनकी है? तो फिर फरमाया कि मैं आया हूँ इस बच्चे को माफ़ कर दे। तो बूढ़िया कहने लगे नहीं मैं तो माफ़ कर दूँ। आपने फरमाया अगर मैं कहूँ फिर भी माफ़ नहीं करोगी? तो अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह एक शर्त है, मैं माफ़ कर दूँ लेकिन आप मुझे क़यामत के दिन मुझे माफ़ीनामा ले दें। अब देखिए ना कि एक औरत है, एक बुढ़िया है, उसकी कितनी दूर की निगाह है। आज है ऐसे ऐसी औरतें हैं कि जो इस्लाम की खातर, इस्लाम का दीन, इस्लाम दीन जो है इसको फैलाने की खातर, इसके ऊपर अमल करने की खातर हम उसका करते हैं, कोई तवज्जो हो। पूरे हम माशरे को देखें तो सन्नाटा है। औरतें हैं तो कभी किसी ने नहीं सोचा, कई औरतें थी किसी ज़माने में ये मुसलमान हो गई हैं, और कुफार मक्का, कुफार मदीना, मदीने के और अरब के जो काफर लोग थे, यहूदी थे, ईसाई थे, ये मुसलमानों को तंग करते थे। एक वाक़या लिखा मदीना तजबा का कि एक औरत मुसलमान, वो उन लोगों ने घेरा पर डाल दिया ये जो लोग गैर मुस्लिम थे उनको तंग कर रहे थे, हत्ता कि उनके जो कपड़ का चादर ऊपर वाली थी वो उतार दी। तो जब वो तंग हो गई, उसने जो वाक़या कहा उसका हफीज जलंधरी ने शेर में तर्जमा किया उस वाक़े का, कि जब औरत का पर्दा ऊपर से उठा दिया गया, चादर छीन ली गई, तो उसने एक वो जो हफीज जलंधरी अल्लाह की करामत करे उसने शेर पढ़ा, पुकारी क्या नहीं गैरत किसी इंसान के सीने में, पुकारी क्या नहीं गैरत
किसी इंसान के सीने में कि यूं बे आब रहूं मैं मोहम्मद के मदीने में। जी मुसलमान जिसे सुनी अपनी चादर उतारी और उतार के उस औरत को जिसको दुपट्टा उतारा गया उसको सर पर रखी गई। वो नौजवान थे। आज कितने नौजवान ऐसे हैं कि जो औरतों के बच्चियों के उनको उनकी इस्मत के उनके उसका उसके हिफाजत करते हैं, उसका तकद्दस देखते हैं, उसकी हिफाजत करके माशरे के अंदर एक मिसाल कायम करते हैं। कितने नौजवान ऐसे हैं। सबसे बड़ी जो खराबी है वो है मीडिया की कि हमारे टीवी और जितने ज़राए हैं ये जितनी इनकी जो ज़िम्मेदारी है वो नहीं पूरे करते। अगर एक मीडिया ये अब आमादा हो जाए कि मुल्क के अंदर हमने बेहयाई की कोई चीज़ वो शाया नहीं करनी या तय कर ले तो आज माशरे का नक्शा बदल जाता है। अखबार तय कर ले और वो तो अखबार जो है हमारे दीनी अखबार देखिए करोड़पति अरबपति लोग हैं यहाँ फैसलाबाद में। तो किसी ने कभी सोचा ये जो सीरत के मौजू पर जो हमारे छोटे छोटे बच्चे ये जो काम कर रहे हैं मैं इनको मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह इनको खुश रखे और इनको हिम्मत अता फरमाए। ये सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई कि सीरत के मौजू पर ये बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं। तो भाई जहाँ आप काम कर रहे हैं वहाँ मुझे भी आप अपनी जमात में शामिल कर लें, मैं आपके साथ हूँ, जो मुझसे हो सके मैं आपकी खिदमत करूँगा। मकसद ये है इनका साथ दिया जाए और सीरत के मौजू पर जो काम होना चाहिए वो होना चाहिए। जैसे मैंने अभी बताया ना कि यमन से मैं किताब लेके आया अल वसायक सियासियत यमनिया के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो 180 खतूत मुबारक जो हैं उनका अरबी में मौजूद है, उसका उर्दू तर्जमा किया जाए। इस तरह और बहुत सी किताब किए हैं जिसका उर्दू तर्जमा होना चाहिए ताकि माशरे के अंदर इसका एक पता चले। दूसरी ये है कि ये जो इबलाग है जो ज़राए हैं यानी ज़राए इबलाग बात पहुंचाने के वो चार ज़रिए हैं। चार ज़रिए एक है बराह रास्त किताब, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को बराह रास्त किताब किया। दूसरा है बज़रिया नुमाइंदा सफ़ीर, आपने सफ़ीर भेजे अपने नुमाइंदे बना के और उन सफ़ीरों को ताकीद की कि देखो तुमने इस शहर में जाना है और उस शहर के अंदर जाते वक्त एक तो ये है कि आपने रात को दाखिल नहीं होना, दिन को दाखिल हो। दूसरा फरमाया कि अच्छा लिबास पहन के जाओ। तीसरा फरमाया कि वो जो जिस वहाँ जाओ सबको सलाम कहो, चाहे वो तुम्हें जानते हो या ना जानते हो, सलाम कहो सबको, अस्सलाम वालेकुम। अब देखिए सलाम सलामती का ये ऐलान है कि मेरी तरफ से आपको कोई तकलीफ नहीं पहुँचेगी, अस्सलाम वालेकुम, तुम पर सलामती हो। दुनिया में कोई मज़हब ऐसा नहीं है कि हर वक्त हर इंसान से वो कहता हो अस्सलाम वालेकुम, तुम पर सलामती हो। भाई दुनिया तो सलामती चाहती है लेकिन सलामती की तहरीक कोई नहीं है, वो सिर्फ इस्लाम के पास है। अस्सलाम वालेकुम, तुम पर सलामती हो। हमारी नमाज जो है वो जब हम सलाम करते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह तो ये जो कंधे पर करामल कातमीन बैठे हैं ये इनको सलाम नहीं हो रहा, ये दाई जानब जितने लोग हैं दुनिया के अंदर सबको हम कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। फिर कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, भाई जानब सबको सलामती हो। भाई जो इतनी बड़ी तहरीक है कि जिनकी नमाजें जिनकी इबादत सलामती की दुआ के बगैर ख़त्म ना होती हो उसके अंदर डाके पड़ सकती है, कतलो गारत हो सकती है। तो भाई जो ये जो नमाज पर नमाज क्या है, ये अस्सलाम वालेकुम क्या है, नौज बिल्ला बात याद आ गई। पाकिस्तान बना तो हजरत मीर शरीय सैयद अता अशरफ बुखारी ये नवाबजादा नसरुल्लाह खां के यहाँ जा कर ठहरे तो हाफ़िज़ अता उनके जो बड़े लड़के थे ये जलंधर मेरे क्लास फेलो थे
मैंने आके पता किया कि वो कहाँ है, तो कहने लगे वो तो खानगढ़ में है, तो मैं मुजफ्फरगढ़ सेटल हो गया। तो मुजफ्फरगढ़ जाके मैं शहर के अंदर, अब भी मेरा मकान वहाँ मौजूद है। तो मैं, ये जो लोग बाहर से आए थे उनमें एक गुड़गांव के लोग थे, गुड़गांव जो है उनकी जो ज़बान है वो ना पंजाबी है ना उर्दू है, कोई दरमियान का, और वो ज़बान जो है ना अजीब किस्म की है कि अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अब एक औरत थी जिसके जिसका खावन जो था वो था रहमतुल्ला जी। अब जब कहा ना अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, उसको कहा कि देखो ये बीवी ये नमाज पढ़ा करो अस्सलाम वालेकुम, ये नमाज है। तो कहती है अस्सलाम वालेकुम मुन्ने के अब्बा, अस्सलाम वालेकुम मुन्ने के अब्बा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह से मुराद ये मुन्ने के अब्बा। तो भाई ये मुन्ने के अब्बा ही नहीं रहने चाहिए कि हम बड़ी सलामती की बात कर रहे हैं, अस्सलामु अलैकुम तुम पर सलामती हो, ये एक तहरीक है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह ये जो नमाज के अंदर हम पढ़ते हैं, ये दर हकीकत दुनिया में मुसलमान ऐसा है कि जो दुनिया की सलामती की दुआएं करता, दुनिया की सलामती रहमत ये उसके लिए दुआएं करता। अल्लाह तबारक तआला मुसलमान को ये शर्फ बख्शा है। तो ये जो महीना है ये महीना दार हकीकत अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ज़िंदगी गुजारी है, आपका जो उसवा हसना है उसके मुताबिक अमल करने की जद्दोजहद की जाए, कोशिश की जाए, गलती हुई उसकी माफ़ी मांगी जाए, अल्लाह ताला माफ़ करेंगे। तो भाई मैं ये जो थोड़ा सा वक्त है उसमें मैंने ये याद दहानी के तौर पर चंद बातें आपसे कही हैं। जितनी मैंने बात को अच्छी की है उसको कबूल कर लो, जो बात नागवार है उसको फेंक दिया जाए, और दुआ की जाए कि अल्लाह हमारी ज़िंदगियों से झूठ और बदखोई और एक दूसरे को तंग करने की जो आदत है ये हमारी ज़िंदगियों से निकाल दे, और हमें सच्चा और पक्का मुसलमान, जो सलामती वाला मुसलमान जिसको देख के देखे ना गैर मुसलम है उसको भी फरमाया गया कि जब कहो तो गैर मुसलम को भी सलामती की दुआ करो। हम कहते हैं ना अस्सलाम को, यहाँ कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, और वो क्या कहते हैं अस्सलाम वालेकुम अला मन, वो शख्स जो इस्लाम को कबूल करता है, जो हदायत को कबूल करता है उस पर सलामती। अल्लाह तबारक व तआला हमारी ये जो थोड़ी सी बातें की हैं उसको बड़ा करार देकर इसको शर्फ कबूल से नवाजे, और हमें सेहत सलामती और अमन के साथ सलामती के साथ अगले साल भी इसी तरह रबीउल के महीने पर ये इकट्ठे होने की सआदत तौफीक बख्शे। मैं आप हजरात का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, इंतज़ामिया का जिन लोगों ने ये एहतमाम किया है उसको मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ और उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। वह आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।